हे गाइस, कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं ईओफॉक्स की तरफ से आने वाला बजट वायरलेस मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड को, जो कि है कटाना एस मिनी। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके फुल फीचर्स और स्पेसिफिकेशन को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हमें कुछ इस तरीके का बॉक्स मिल जाता है। ऊपर ईओफॉक्स की ब्रांडिंग है, कटाना एस की ब्रांडिंग है और इसमें हमें ट्रिपल मोड कनेक्टिविटी मिलती है, रिप्लेसेबल रेड स्विचेस मिलते हैं, ऑल कीज एंटी घोस्टिंग मिलती है और भी बहुत सी स्पेसिफिकेशन इसमें लिखी हुई है। मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि क्या क्या होने वाला है। तो चलिए इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ऊपर हमारे पास है कुछ डॉक्यूमेंट, जैसे वारंटी कार्ड और कुछ डॉक्यूमेंट्स है। ये रहा हमारा मेन कीबोर्ड। इसे अभी हम साइड रखते हैं और देखते हैं आगे बॉक्स में और क्या क्या है। तो हमें यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा कीज मिल जाती है और इसमें रेड स्विचेस है और की इजेक्टर पिन भी दी है। इसकी मदद से हम इसे रिमूव कर सकते हैं काफी आसानी से। और एक ब्रेडेड केबल दी है, टाइप ए टू टाइप सी केबल है, जिसकी मदद से हम इसे चार्ज और वायरली यूज भी कर पाएंगे। अब आते हैं मेन कीबोर्ड की तरफ। कुछ डॉक्यूमेंटेशन, इस तरीके से इसके मोड्स काम करने वाले हैं। तो इसे हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से इसे हमें यूज करना है। मैंने इसे व्हाइट कलर में ऑर्डर किया हुआ है। हमें इसमें 2 कलर ऑप्शंस मिलते हैं, व्हाइट और ब्लैक। सो आप अपने अकॉर्डिंग खरीद सकते हैं, बट व्हाइट ज़्यादा प्रीमियम और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है, स्पेशली विथ आरजीबी। सो और हमें स्केप और एरोज बटन ऑरेंज कलर के शेड में मिलते हैं, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। फिर हमें पीछे की तरफ एक यूएसबी रिसीवर मिलता है और एक बटन स्विच है, जिसकी मदद से हम अलग अलग मोड में स्विच कर पाएंगे। अभी ऑफ मोड पे है। इसे हम राइट साइड करेंगे तो हम ब्लूटूथ मोड पे चले जाएंगे और लेफ्ट साइड में यूएसबी रिसीवर के थ्रू चला पाएंगे। और इसे हम केबल के थ्रू भी चला सकते हैं, टाइप सी केबल के थ्रू। यहाँ पे इसका पोर्ट दिया हुआ है और बटन का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे बटन है। आप साउंड सुन सकते हैं। कई समय इसमें 4 कनेक्टिविटी ऑप्शन मिलती है, जिसमें हम 3 डिवाइसेस को ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। एक को यूएसबी रिसीवर के थ्रू और एक को केबल के थ्रू चला सकते हैं। तो हमें 4 मोड मिलते हैं। अभी ये ऑफ मोड में है, जिसमें हम इसे डायरेक्ट केबल के थ्रू लगा के चला सकते हैं। तो पहला ऑप्शन वो हो जाएगा। दूसरा मैं आपको यूएसबी रिसीवर के थ्रू कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए हमने यूएसबी रिसीवर निकाल लिया है और इसे हम स्विच करेंगे लेफ्ट साइड में और इसमें हमारी लाइट्स ऑन हो चुकी है। तो इसे मैं अपने पीसी में लगा देता हूँ। अब इसे हमें पेयरिंग मोड में लाने के लिए फंक्शन प्लस वी को दबा के रखना है। तो देखिए वी हमारा ब्लिंक होना स्टार्ट कर दिया है, यानी कि ये पेयरिंग मोड में जा चुका है। अब हम हमारे सिस्टम में जाके इसे कनेक्ट करना पड़ेगा। वायरलेस के नेम से शो होगा और ये मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है। अब ये ब्लिंक करना बंद कर दिए और इसने पीसी के साथ कनेक्शन बना लिया है। अब हमें इसे ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट करना है। तो वो किस तरीके से करेंगे? इसमें हमें ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे जी, एक्स और सी में बटन दिए हुए हैं। ब्लूटूथ 1, ब्लूटूथ 2, ब्लूटूथ 3। ब्लूटूथ 1 से कनेक्ट करने के लिए हमें फंक्शन जी को प्रेस करके रखना है। तो हम ब्लूटूथ 1 में 1 डिवाइस को ब्लूटूथ 1 में कनेक्ट कर सकते हैं, सेम ऐसा 2 में, सेम 3 में। तो मैं ऐसे ही कनेक्ट करके दिखाता हूँ। पहले हमें इसे स्विच करना होगा ब्लूटूथ मोड पे। अभी आ गया ब्लूटूथ मोड पे और अब सेम यहाँ पे हम जी, देखिए ब्लिंक करना स्टार्ट कर दिया है। तो मैं फंक्शन और जी को प्रेस करके रखूंगा। ये देखो पेयरिंग मोड में जा चुका है और यहाँ पे पेयरिंग मोड में जाने के बाद
इसका नेम आएगा कटाना SK1 के नाम से। देखिए दोस्तों, ये ब्लिंक करना बंद कर दिया, मतलब ये कनेक्ट हो चुका है। सेम हमें अगर से अगर एनोदर डिवाइस कनेक्ट करना है सेम, तो हम फंक्शन प्लस एक्स को प्रेस करेंगे तो हम दूसरे डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं, और सेम ऐसे तीसरे डिवाइस को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तीनों डिवाइस का नेम कटाना 1, 2 और 3 के नेम से आएगा। चलो, ये तो हो गई पेयरिंग प्रोसेस। अब इसकी RGB लाइटिंग के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। सो कुछ इस तरीके से हमें इसकी RGB लाइटिंग मिल जाती है। इसमें हमें 16 डिफरेंट RGB लाइट मोड्स मिलते हैं, जो मैं आपको एक एक करके शो करूंगा। इसके RGB मोड्स हमें चेंज करने के लिए फंक्शन प्लस दिस स्लैश की को आई डोंट नो क्या कहते हैं, इस बटन को प्रेस करना है। सो मैं इसको प्रेस करूंगा तो इसका ब्रीदिंग मोड आ जाएगा। सेम एक और बार प्रेस करूंगा, दूसरा मोड आ जाएगा। और हमें इसकी स्पीड बड़ा कम ज़्यादा करनी है, तो फंक्शन प्लस लेफ्ट एरो, ये बहुत स्लो हो गया। ऐसे ही फास्ट करनी है, ये फास्ट। चलिए इसे नॉर्मल स्पीड पे कर देता हूँ, और इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए अप एंड डाउन की। अब से ये फुल हो गया ब्राइटनेस, और ये लो हो गया, सबसे लो। बंद भी हो जाता है इससे ही। ये इसकी मैक्स ब्राइटनेस है। और भी मोड्स है, ये एक और मोड है लाइटिंग का। ये एक और लाइट है। तो दोस्तों, कुछ इतने मोड्स हमारे पास थे, जो कि काफ़ी बढ़िया-बढ़िया मोड्स थे, और इसकी लाइटिंग काफ़ी सुंदर लगती है अंधेरे में, जैसे कि आप देख सकते हैं। आई डोंट नो आपको वीडियो में इतना अच्छे से पता लग रहा है कि नहीं, लेकिन ये काफ़ी सुंदर दिखाई दे रहा है। आपकी आँखों को बहुत अट्रैक्ट ज़रूर करने वाला है ये। सो इसके बटन्स भी काफ़ी अच्छे हैं, इससे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है इसके बटन्स का भी। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा जिस रेंज में ये आता है। इसकी करंटली कॉस्टिंग अमेज़न पे 2400 के आसपास चल रही है। वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं, क्योंकि इसकी प्राइसिंग चेंज होती रहती है, और आप वहाँ से जाकर परचेज़ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। सो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।